अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करते हैं हाइलेक्सिया ड्रॉप के बारे में। हाइलेक्सिया ड्रॉप बच्चों में खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हाइलेक्सिया ड्रॉप शुगर फ्री और एस्टेबली फ्लेवर में होता है। अगर हम कंपोजिशन के बारे में बात करें तो आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट 20 mg शामिल किया गया है। हाइलेक्सिया के यूज़ के बारे में बात की जाए तो हाइलेक्सिया ड्रॉप बच्चों में खांसी, नज़ला, फ्लू और इसके लिए बेहतरीन ड्रॉप है। अगर हम कंपनी के बारे में बात करें तो सरल फार्मा पाकिस्तान इस ड्रॉप को तैयार करती है, जो कि बेहतरीन मल्टीनेशनल कंपनी है। मार्केट में प्राइस के बारे में बात करें तो 184 रुपये का ड्रॉप है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।